आज बैठक झाली काय निर्णय आजच्या बैठकीमध्ये विदर्भातील सर्व जिल्ह्यातून ओबीसी चळवळीतील साठी एक समर्पित काम करणारे सर्व नेते कार्यकर्ते पदाधिकारी आले होते विविध संघटनांचे पदाधिकारी होते आणि जवळपास दो दोन तास आम्ही पुढच्या लढाईसाठी चर्चा केली खर तर पूर्वी सेम डेट ला जो जी आर काढला त्यामध्ये पहिला जी आर पात्र असा होता आणि दुसरा जी आर त्यातून पात्र काढून टाकलं आणि सरसकट असा त्याचा अर्थ होतो म्हणजेच या मूळ नाही देखी विदर्भ के ओबीसी नेता पदाधिकारी हो की आज बैठक हम लोग जो ओबीसी के हित के लिए जो लड़ने को तैयार है वो सब नेता यहाँ आज उपस्थित थे जो जे गवर्नमेंट ने दो सितंबर को निकाला था उस जी को लेकर चर्चा हुई और उसमें ओबीसी का क्या नुकसान होने वाला है इस बारे में मुख्यत्व चर्चा किया इसे यही पता चलता है कि दो एक सेम ने दो जे निकाला गया पहला जे आर में उसको पात्र किया गया था और दूसरे जे में पात्र यह शब्द को निकाल दिया गया इसका मतलब यही है कि ओबीसी के ऊपर अन्याय वो जे से होने वाला है और ओबीसी को नुकसान होता दिखता दिखने से हमारे लोग बहुत एग्रेसिवली इस सरकार इस जार के खिलाफ में लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं और इसके बारे में हमने बहुत चर्चा सभी किया है और 12 तारीख को एक कमेटी बनाकर आगे की नीति रणनीति फिक्स करने के लिए यह बैठक होगी उसमें एक बड़ा भव्य मोर्चा नागपुर में ओबीसी के हित की रक्षा के लिए निकालने की भूमिका सब हमारे मोर्चा ने आज के बैठक में लोगों की दिखी वो तो डेट हम लोग बाद घुसो नमचा व्यायोटा लाख मारा है छगन भूतगढ़ भी कोर्ट में जाने वाले है क्या उनके साथ में जाएंगे हम लोग देखो हम लोग तो जाने वाले हैं अगर वो भी जाने वाले हैं तो आज तो हमारी भूमिका हो तो गई हमारे वकील संगठना ओबीसी के है उनके ऊपर जिम्मेदारी देकर ये कोर्ट में न्यायालय लड़ाई के लिए हम उनकी उन्होंने हमने उनकी तैयारी दिखी और हमको हमारा उनको पूरा समर्थन है हम लोग न्यायालय में जाने वाले रहा सवाल भुजबर साहब का तो उस बारे में हम लोग चर्चा करेंगे ओबीसी महासंघ ने जिस तरीके से सरकार का जो पत्र था उसको समर्थन किया था तो क्या अलग नहीं, नहीं देखिए उनकी भूमिका के बारे में हम कुछ बात नहीं करेंगे वो तो जो अगर ये जे से ओबीसी के हितों को नुकसान नहीं है ओबीसी के रिजर्वेशन को नुकसान नहीं है ओबीसी समाज को कोई इसमें बाधा नहीं है तो ये उनका मत है अगर कोई उसके जे के बारे प्रो भूमिका रखते हैं

राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाने कार्यक्रम झाला भाजपचे नेते मोठ्या प्रमाणात होते दुसरीकडे काँग्रेसचे हे नाही कोणी जर सत्ताधाऱ्याचं मानलिकत्व स्वीकारून ओबीसीवर नुकसान करत असेल तर जनता योग्य निर्णय घेईल